ये छोटी सी गौरैया हर शहर हर गांव में उड़ती है, लेकिन क्या आपको पता है ये अब केवल 5% ही रह गए हैं, बाकी सब लुप्त हो गए हैं। इसे हाउस स्पैरो भी कहा जाता है। ये छोटा सा भूरा गोल मटोल पक्षी दुनिया भर में इंसानों के साथ रहता है। ये शहर, गांव, खेतों, रेलवे स्टेशन जहाँ भी इंसान हो, ये पक्षी वहीं घोंसला बनाती है। ये अक्सर झुंड में दिखाई देती है और चिप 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 जैसी आवाज से बात करती है। पुराने जमाने में ये खेतों के कीड़े को खाकर फसल की रक्षा करती थी, इसीलिए इसे छोटा नेचुरल रक्षक कहा जाता है। पिछले कुछ सालों में शहरी इलाकों में गौरैया की संख्या बहुत ही कम हो गई है, इसीलिए हर साल 20 मार्च को वर्ल्ड स्पैरो डे मनाई जाती है, ताकि इस छोटे से दोस्त को बचाने की दिशा में कुछ किया जा सके।